हमाद गर्मी देख किन्नी जानवर महसूस करता पे पानी लैन के उत्ते ही बैठे है तो पानी इन्होंने को खत्म है पानी हैगा नहीं विच नहीं पानी है पानी नहीं खत्म होता है दरवाजा ला रहे हैं चांडे इन्हें हालत ही बड़ी माड़ी की थी शर्ट की ओए उधरों भी कितनी आवाज़ आती पई हमारा तो देखो वो जानवर बड़ा है नालों आ हॉस्पिटल है जेडे जानवर ज़्यादा बीमार हैं उन्होंने लैदा कर देंगे और देख मुर्गियां ने अंडे भी दिते हमाद अब आके बीमार मुर्गी में ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੰਡੇ ਦੀਆਂ ਉਹ ਕੱਢੀਆਂ ਇੱਧਰ ਹਨਾ